टेररिज्म के खिलाफ जीरो टॉलरेंस, ये एक बेहतर दुनिया की गारंटी है। पाकिस्तानी फौज, पाकिस्तान की सरकार जिस तरह आतंकवाद को खाद पानी दे रहे हैं, वो एक दिन पाकिस्तान को ही समाप्त कर देगा। टेरर और टॉप एक साथ नहीं हो सकते। पानी और खून भी एक साथ नहीं बह सकता। भारत पाक के बीच समझौते के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने वक्तव्य में साफ कर दिया कि पाकिस्तान को आतंक को खत्म करना होगा। उन्होंने कहा, पानी और खून एक साथ नहीं बह सकते। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि पहलगाम आतंकी हमले के बाद कूटनीतिक फैसला लेते हुए भारत ने सिंधु जल संधि रद्द कर दी थी। वहीं चिनाब नदी पर बने सलाल और बगलिहार डैम के गेट भी बंद कर दिए गए थे, जिससे पाकिस्तान को मुंह की खानी पड़ी थी। हालांकि फिलहाल भारत ने अपनी सहूलियत के हिसाब से डैम के गेट खोल दिए हैं। संदेश स्पष्ट है, पाकिस्तान को सुधरना होगा। निश्चित तौर पर ये युग युद्ध का नहीं है, लेकिन ये युग आतंकवाद का भी नहीं है। टेररिज्म के खिलाफ जीरो टॉलरेंस, ये एक बेहतर दुनिया की गारंटी है। साथियों, पाकिस्तानी फौज, पाकिस्तान की सरकार जिस तरह आतंकवाद को खाद पानी दे रहे हैं, वो एक दिन पाकिस्तान को ही समाप्त कर देगा। पाकिस्तान को अगर बचना है तो उसे अपने टेरर इंफ्रास्ट्रक्चर का सफाया करना ही होगा। इसके अलावा शांति का कोई रास्ता नहीं है। भारत का मत एकदम स्पष्ट है। टेरर और टॉक एक साथ नहीं हो सकते। टेरर और ट्रेड एक साथ नहीं चल सकते, और पानी और खून भी एक साथ नहीं बह सकता।